तो गाइस अगर आप गर्ल्स हो तो पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और आप कमेंट भी कर देना ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे ज्यादा वीडियोस गर्ल्स देखते हैं या फिर बॉयज। और बॉयज मेरे भाई अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो कर दो, क्योंकि गाइस हमारा चैनल अभी काफी ज्यादा डाउन चल रहा है, इसलिए आप लाइक कर दो। अब आप टेंशन मत लो, आपको लाइक बोल बोल के बोर नहीं करूंगा, अब आपको थैंक यू सो मच बोलूंगा, क्योंकि गाइस मेरे हर एक वीडियो में आपने बिना बोले सब्सक्राइब कर लिया है। अगर आप न्यू ऑडियंस हो तो मुझे पता है अभी आप सब्सक्राइब कर लोगे। अगर आप मन में ये सोच रहे हो मैं तो सब्सक्राइब करूंगा ही नहीं, तो मुझे पता है अभी नहीं थोड़े दिन बाद जरूर सब्सक्राइब कर